देख रहे कूल एक्सेसरीज। और अभी हम अनबॉक्सिंग करने जा रहे हैं सनराइजर CX180। ये अमेजोन में सबसे ज़्यादा बिक्री होने वाला ईयरफोन है और ये आपको 2 ईयर वारंटी के साथ मिलता है। तो मैं पहले ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए इसका अनरैपिंग कर देता हूँ। और इसका यूजली दाम है 750 रुपीज़, पर आपको ऑफर का टाइम है, जैसे मैंने ये लिया 650 में। तो आप देख सकते हैं ईयरफोन है, बहुत अच्छे कंडीशन में, बहुत ड्यूरेबल है। तो अभी हम इसका अनबॉक्सिंग करेंगे। देखिए ईयरफोन है, देख सकते हैं ये बहुत अच्छा है। इसका मेन कंपटीटर अभी मार्केट में एक ही है, JBL। पर मेरे हिसाब से साउंड के हिसाब से और ड्यूरेबल के हिसाब से सनराइजर का कोई कंपैरिजन नहीं है। फर्स्ट ऑफ ऑल क्योंकि ये 2 साल का वारंटी के साथ आता है और मेरा एक पर्सनल एक्सपीरियंस है। इससे पहले मैं अपने घर के लिए भी और एक ऑर्डर कर चुका हूँ और अभी तक 15 महीना हो गया और ये बहुत अच्छे से चल रहा है। तो देख सकते हैं इसका वायर का लेंथ भी बहुत अच्छा खासा आपको लंबा मिल जाएगा। तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगा शॉर्टेज का। तो आप आराम से बात कर सकते हैं। इसका जो मैं बता रहा हूँ, इसका गाना थोड़ा बहुत अच्छा लगेगा आपको। आप रियली आप एक बार सुनोगे, आप दूसरों को भी रेफर कर पाओगे। तो थैंक यू।